कलर्स टीवी पर आने वाले मोस्ट पॉपुलर शो बैरिस्टर बाबू में इन दिनों एक हाई वोल्टेज ड्रामा चल रहा है, जहां पर कि आप सभी को देखने को मिल ही रहा होगा कि किस तरह से बटुक निभा रहे हैं अनिरुद्ध का किरदार। तो वहीं इस शो में अब चल पड़ा है एक नया ट्रैक, जहां पर होने वाली है सोमनाथ और टापुर की शादी। तो वहीं इस शो के अपकमिंग एपिसोड में आप सभी को देखने को मिलने वाला है कि किस तरह से घर वालों को होता है बटुक पर शक, और फाइनली जाकर खुल जाता है बटुक का राज, जिसके बाद ही होता है बटुक के साथ एक बहुत ही बड़ा हादसा, जो कि किसी ने नहीं सोचा हुआ होता है। यहाँ पर बटुक आप सभी को देखने को मिलेंगे कि किस तरीके से बौंदता और बौंदिता के साथ सभी लोग मिलकर करते हैं बटुक का पर्दाफाश और देते हैं बटुक को उसके किए कर्मों की सज़ा। तो आखिरकार अब क्या फैसला लेने वाली है बौंदिता बटुक के खिलाफ, ये सब देखना बेहद दिलचस्प होने वाला है इस शो के अपकमिंग एपिसोड में।